हेलो गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। अभी एक भाई को गिफ्ट देना है जो कि डिस्प्ले सारा चीज़ बनवाया, गिफ्ट भी जा रहा है। गिफ्ट आइटम देख सकते हैं, बोट का ईयरबड आ जाएगा क्योंकि इनको गिफ्ट जाएगा। इनका फ़ोन देखिए ये वाला बनाया है। अभी आप लोग को भी जो भी फ़ोन बनवाना है आइए हमारे दुकान से बनवाइए, वो भी बिल्कुल गिफ्ट के साथ। गिफ्ट एकदम बिल्कुल फ्री, या तो निक बैंड, ज़्यादातर हम लोग निक बैंड दिया जाता है, लेकिन इनका ज़्यादा हो गया, इस चलते इनको ईयरबड अभी दे रहे हैं। लीजिए गिफ्ट ले कैसा लगा? अच्छा लगा। कोई दिक्कत नहीं ना है? नहीं। मिल गया ना? हाँ। आप लोग भी जाइए, आईडी को फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए।